क्या आपके पास भी बोट का नेकबैंड है और दोस्तों खराब हो चुका है, मतलब कि इससे आवाज नहीं आता है या फिर दोस्तों आवाज कम आता है और आप चाहते हैं कि आपका जो नेकबैंड है उसको आप ठीक कर दें। तो हाँ दोस्तों, कुछ ऐसे सेटिंग है जिसको आप अपने फोन में कर लेते हैं तो आपका भी जो नेकबैंड है उससे आवाज आने लगेगा दोस्तों। तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक, स्वागत है मेरे चैनल सपोर्ट एवी पर। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और सीख लेते दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग लाइव स्क्रीन पे और यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास एक बोट का यहाँ पर नेकबैंड है और इसी में दोस्तों साउंड का प्रॉब्लम रहता है। तो इस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करने के लिए क्या करना है कि जो भी दोस्तों आपका फोन का जो सेटिंग ऐप है इसको पहले आपको ओपन कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना सेटिंग ऐप यहाँ पर ओपन कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर दिखेगा सर्च सेटिंग, सिंपल आपको सर्च सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है दोस्तों सेट, सिंपल आपको रीसेट टाइप करके आपको सर्च कर देना है। दोस्तों डरिएगा मत दोस्तों, आपका फोन यहाँ पर रीसेट नहीं होने वाला है। मैं दोस्तों कुछ ऐसा आपको सेटिंग बताने वाला हूँ जिससे जो साउंड प्रॉब्लम है वो 100% आपका सॉल्व हो जाएगा। तो जैसे दोस्तों आप रीसेट यहाँ पर टाइप करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर शो करेगा और सहीं पर दोस्तों कहीं नीचे पर शो करेगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। तो सिंपल आपको नेटवर्क सेटिंग रीसेट पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर दोस्तों वाईफाई, मोबाइल डेटा और नीचे ब्लूटूथ का ऑप्शन आपको दिखेगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे नीचे अगर ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर आपका लिखेगा रीसेट सेटिंग। तो सिंपल आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो भी दोस्तों आपका फोन का जो पासवर्ड है उसको आपको इंटर करना है और यहाँ पर आपको ओके क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो नेटवर्क है यहाँ पर दोस्तों रीसेट हो चुका है। अब दोस्तों सिंपल आपको बैक आना है और जो भी दोस्तों आपका फोन का जो सेटिंग है उसको फिर से आपको ओपन करना है और यहाँ पर थोड़ा सा आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ जो ब्लूटूथ का जो ऑप्शन आपको दिखता है सिंपल आपको ब्लूटूथ पर आपको क्लिक कर देना है और आपका ब्लूटूथ को आपको ऑन कर लेना है। अब दोस्तों जो भी आपका जो नेकबैंड है उसको आपको ऑन कर लेना है। तो मैं दोस्तों अपना नेकबैंड यहाँ पर ऑन कर लेता हूँ। आप भी दोस्तों जो भी आपका जो नेकबैंड है उसको आप ऑन कर लीजिएगा। तो जैसे देख सकते हैं मेरा नेकबैंड यहाँ पर ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर फिर से आपको यहाँ पर रिफ्रेश पे क्लिक करना है और जैसे मेरा पर नेटवर्क यहाँ पर जब तक मेरा जो ब्लूटूथ है यहाँ पर दोस्तों शो नहीं करता है तो आप भी दोस्तों रिफ्रेश पर क्लिक करते रहेगा जब तक आपका जो ब्लूटूथ है यहाँ पर शो नहीं करता है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो नेकबैंड है यहाँ पर दोस्तों शो कर दिया है और मेरा नेकबैंड का नाम है दोस्तों सफी। तो मैं सिंपल इस पे क्लिक कर दूंगा। आप भी दोस्तों अपना नेटवर्क को क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपको पेयर पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही दोस्तों आपका जो नेकबैंड यहाँ पर कनेक्ट हो जाता है तो यहाँ पर आपको एरो का ऑप्शन आपको शो करेगा। तो सिंपल आपको एरो पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप देख लीजिएगा आपको जो मीडिया ऑड है यहाँ पर दोस्तों ऑन होना चाहिए, मतलब कि यहाँ पर जो भी आपका शो करता है वो सब कुछ ऑन होना चाहिए, तभी जो आपका साउंड प्रॉब्लम है यहाँ पर आपका सॉल्व हो जाएगा। अगर दोस्तों तब भी आपके नेकबैंड से आवाज नहीं आता है तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।